हाय एवरीवन, मैं डॉक्टर इकबालजीत। दोस्तों अज आप गल करनी लोअर रैसपीरेटरी ट्रैक बारे, यानी जो सानू खांसी होंदी आ, अस्थमैटिक प्रॉब्लम होंदी आ, ब्रोंकाइटिस होंदा, सो ये बारे अज आप गल करनी वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं लोअर रैसपीरेटरी ट्रैक बारे। दोस्तों जदों भी सानू खांसी होंदी आ, साह औखा आउंदा वा, सो इदां दीयां प्रॉब्लमां आउंदियां वा। सो वो जिहड़ियां प्रॉब्लमां मेनली असीं एक दो चीज़ां देखदे हां कि अस्थमैटिक प्रॉब्लम होंदी आ, खांसी आउंदी आ, बट इहदे नाल रिलेटेड आ जिहड़ियां बहुत सारियां प्रॉब्लम्स होंदियां ने। तुहाडी ये वीडियो पूरी देखण दे नाल काफ़ी जिहड़े डाउट्स ने वो क्लीयर हो जाणगे। सो सब तो पहलां आपां शुरू करदे हां, जानदे हां जिहड़ा अपना लोअर रैसपीरेटरी ट्रैक दा जिहड़ा स्ट्रक्चर हुंदा वो की हुंदा वा। सो दोस्तों ये आ साडा फ्रैंकस गला, इहदे विच आ जांदी आ ओरल कैविटी, ये आ जाती है नेजल कैविटी, ये आ जाता साडा फ्रैंकस जानी गला। और दोस्तों ये तीन पार्ट होंदे आ, उपरला जिहड़ा हुंदा उहनूं कह दिंदे आ वो नेजल नाल नेजल कैविटी नाल अटैच हुंदा, उहदे नाल हुंदा नेजोफ्रैंक्स, और एक हुंदा ओरोफ्रैंक्स जिहड़ा अपना ओरल कैविटी नाल दे फ्रंट ते हुंदा वा। और नीचे आ जांदा लिरिंजोफ्रैंक्स जां हाइपोफ्रैंक्स भी कह दिंदे आ। और दोस्तों उस तो अगे आ जांदी आ ट्रैकिया जां जिहनूं असीं विंड पाइप कहने आ, ये आ गई ट्रैकिया। उस तो अगे दोस्तों ये जिहड़ी ट्रैकिया वा, इत्थों ये एक लैफ्ट फेफड़े दे विच एक राइट दे विच एंटर हुंदी आ। हाँ, ये जिहड़ी चीज़ है इहनूं कह दिंदे आ ब्रोंकी। इहदे तीन पार्ट हुंदे आ, प्राइमरी ब्रोंकी, सैकेंडरी ब्रोंकी ते टर्शरी ब्रोंकी। और दोस्तों लास्ट दे जिहड़ा पार्ट हुंदा इहनूं कहंदे आ एल्वियोली। ये जिद्दां मतलब अंगूरां दे गुच्छे हुंदे आपां कह सकते हैं, उस तरह का स्ट्रक्चर हुंदा। जदों असीं अंदर एयर आ जिहड़ी उहनूं इनहेल करदे आ तां ये इदां फुੱਲ जांदी आ, फिर ये इदां हो जांदी आ। सो इहदे नाल जे ये बहुत ही हैल्प करदी आ। मेन यही पार्ट आ जिहदे नाल कि साडी जिहड़ा गैस दी एक्सचेंज हुंदी आ, कार्बन डाईआक्साइड बाहर आउंदी आ, ऑक्सीजन अंदर जांदी आ ब्लड दे विच, वो यही पार्ट आ इत्थे आके जिहड़ी गैस आ ਉਹਦੀ एक्सचेंज ਹੁੰਦੀ ਆ। सो दोस्तों जिन्नियां भी ये डिजीज़ ने ਆਪਾਂ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਿਲੇਟਡ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। और आ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਟ ਆ ब्रोंकी ਹੁੰਦੀ ਤਿੰਨ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ, ਉਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਂਦੀਆਂ ब्रोंकीओल्स और लास्ट ਤੇ ਹੁੰਦੀ ਆ एल्वियोली। और दोस्तों सब तो ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ अस्थमा। अस्थमा ਕੀ ਹੁੰਦਾ? ਜਦੋਂ अपने रैसपीरेटरी ट्रैक आ, नोज़ वाला जिहड़ा अपर रैसपीरेटरी ट्रैक आ, और गले तो नीचे जिहड़ा लोअर रैसपीरेटरी ट्रैक आ, जदों एयर आ जिहड़ी हार्डली मूव करदी आ, ब्रीदिंग डिफिकल्टी हुंदी आ, उहदे नाल म्यूकस दी प्रोडक्शन हुंदी आ, वो जिहड़ी कंडीशन हुंदी आ उहनूं कहंदे आ अस्थमा यानी अस्थमैटिक कंडीशन। और दोस्तों इहदे नाल उस तो अगे आ जांदा कफ, खांसी। खांसी की चीज़ आ, ये बारे एक स्पैशली वीडियो बनी आ कि जिहड़ा कफ रिफ्लैक्स आ उहदा मैकेनिज़म की हुंदा, उहदे बारे बहुत ही वधिया डिटेल दे नाल गल कीती हुई आ, वो तुसीं वीडियो जरूर देखियो। और दोस्तों खांसी आउणा एक बहुत ही वधिया बॉडी का मैकेनिज़म आ। कोई भी पैथोजन, वायरस, बैक्टीरिया, कोई भी जिहड़ा पार्टिकल हैगा उहनूं रिमूव करन लई खांसी आ जिहड़ी साडी बॉडी का इन्ना वधिया मैकेनिज़म आ कि उहनूं रिमूव करन लई साडी हैल्प करदी आ। दोस्तों उस तो अगे आंदा ब्रोंकाइटिस। ब्रोंकाइटिस आ जिहड़ियां ब्रोंकीओल्स हुंदियां ने, इन्हां नूं इन्फ्लामेशन होनी, स्वैलिंग होनी, जिहदे करके खांसी आउणी, ब्रीदिंग डिफिकल्टी होनी, वीजिंग होनी। सो ये चीज़ आ जांदी आ ब्रोंकाइटिस। ट्यूबरकुलोसिस ये हुंदा जिन्हों असीं टीवी की बीमारी कह दिंदे आ। दोस्तों ये भी लंग्स नाल ही रिलेटेड आ जिहड़ी प्रॉब्लम हुंदी है, जिन्हों असीं फेफड़ियां दी टीवी कह दिंदे आ। ये एक माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नाम के बैक्टीरिया तो जिहड़ी ये डिजीज़ आ फैलदी आ। इहदे नाल फीवर होण लग जांदा, वेट घटण लग जांदा वा, भुख घट जांदी आ, फटीग महसूस हुंदी आ। सो इदां दे जिहड़े सिम्पटम्स ने वो होण लग जांदे आ। उस तो अगे आ जांदा COPD यानी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। दोस्तों ये डिजीज़ आ जिहड़ी ये मेनली दो तरह की होंदी है। एक होंदी एम्फीजीमा। एम्फीजीमा दे विच जिहड़ियां एल्वियोलीज ने ये डैमेज होण लग जांदियां, फिर उहदे नाल एयर आ जिहड़ी अंदर जाण दे विच ते बाहर आउण दे विच प्रॉब्लम हुंदी आ। एक आ जांदी आ क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस, जिद्दां आपां देखिया वा आ चीज़ ब्रोंकीओल्स दे विच जे कोई इन्फ्लामेशन आ, स्वैलिंग आ, ते इहदे नाल आ जिहड़ी ये COPD दीयां दो जिहड़ियां टाइप्स हुंदियां ने, सब टाइप्स हुंदियां ने, एम्फीजीमा ते क्रॉनिक ब्रोंकाइटिस। दोस्तों उस तो अगे आ जांदा एक होर चीज़ हुंदी आ रिस्ट्रैक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। एक हुंदी आ COPD यानी क्रॉनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, एक हुंदी रिस्ट्रैक्टिव पल्मोनरी डिजीज़। इहदे विच की हुंदा जिहड़ी ये चीज़ हुंदी आ ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़, इहदे विच जिहड़ी प्रॉब्लम हुंदी आ वो जिहड़ी एयर आ वो बाहर आउण दे विच प्रॉब्लम हुंदी आ, यानी इत्थों जिहड़ी एयर आ वो बाहर आऊगी, बाहर आउण दे विच प्रॉब्लम हुंदी आ।
ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਆ ਰਿਸਟ੍ਰਿਕਟਿਵ ਪਲਮੋਨਰੀ ਡਿਜ਼ੀਜ਼, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ 에ਅਰ ਨੂੰ ਇਨਹੇਲ ਕਰਨਾ ਵਾ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ILD, ਇਹ ਆ ਜਾਂਦਾ ਵਾ ਇੰਟਰਸਟੀਸ਼ੀਅਲ ਲੰਗ ਡਿਜ਼ੀਜ਼, ਜਿਹਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਸੁਣਿਆ ਹੋਣਾ ਕਿ ਡਾਕਟਰਸ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਫੇਫੜੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸ਼ਰਿੰਕ ਹੋ ਗਏ ਜਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲੰਗਸ ਆ ਉਹ ਸੁੰਗੜ ਗਏ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਆ ਇੰਟਰਸਟੀਸ਼ੀਅਲ ਲੰਗ ਡਿਜ਼ੀਜ਼, ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਫੇਫੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸ਼ਰਿੰਕ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਇਦਾਂ ਦੀਆਂ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇੱਕ ਹੋਰ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਪਲਿਊਰਸੀ। ਪਲਿਊਰਸੀ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਆ? ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਲੰਗਸ ਨੇ ਇਹਦੇ ਸਰਾਊਂਡਿੰਗ ਇੱਕ ਮੈਮਬ੍ਰੇਨ ਹੁੰਦੀ ਆ ਔਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਲਿਊਰਲ ਫਲੂਇਡ ਹੁੰਦਾ। ਔਰ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫਲੂਇਡ ਆ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਹੈਲਪ ਕਰਦਾ ਵਾ ਜਦੋਂ ਵੀ ਲੰਗਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੱਟ ਵਗੈਰਾ ਨਾ ਲੱਗੇ ਜਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹ ਡਾਈਲੇਟ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹ ਹੈਲਪ ਕਰਦੀ ਆ। ਬਟ ਜਦੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫਲੂਇਡ ਆ ਇਹ ਐਬਨੋਰਮਲ ਫਲੂਇਡ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭਰ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਇਹ ਲੋੜ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਤਾਂ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਪਲਿਊਰਸੀ। ਸੋ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਡਿਜ਼ੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ ਇਹ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਲੰਗਸ ਨਾਲ ਰਿਲੇਟਡ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਆਈ ਹੋਪ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਫੀ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਜਿਹੜੀ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਹੋਊਗੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਹੈਲਪਫੁਲ ਹੋਊਗੀ। ਸੋ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਫੇਰ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਥੈਂਕਸ ਫॉर ਵਾਚਿੰਗ।